यहाँ पे कौन मेरे जैसा है जिन्हें पनीर खाना बहुत पसंद है। अगर पनीर बहुत पसंद हो तो ये वाली पालक पनीर की रेस्टोरेंट स्टाइल रेसिपी आप घर पे इजीली बना सकते हो। तो यहाँ पे मैंने पालक लिया, उसको अच्छी तरह से कुक करके साइड पे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। अभी मिक्सी जार में उसको ठंडा होने के बाद मिर्ची, गार्लिक, धनिया डाल के अच्छी तरह से पीस के उसकी प्योरी बना लेंगे। सेकेंड, यहाँ पे ऑयल डालना है, थोड़े से खड़े मसाले आपके पास जो हो वो डाल सकते हो, और उसके बाद जीरा, ऑनियन डाल के उसको अच्छी तरह से भून लेंगे। और जैसे वो भून जाए थोड़ा सा जिंजर गार्लिक का पेस्ट डाल के उसको वापस भूनना है। उसके बाद उसके अंदर प्योरी डालनी है, सॉल्ट डाल के मिक्स करके आपके ऊपर डिपेंड करती है कि आपको कैसी ग्रेवी चाहिए। और उसके बाद जैसे ही आपका वो मिक्सचर रेडी बन जाए, पक जाए, उसके बाद हम उसके अंदर डालें मसाले। मैंने यहाँ पे घर के 3 से 4 टाइप के नॉर्मल से मसाले यूज़ करे हैं, हल्दी, रेड चिली पाउडर, कोरिएंडर पाउडर और गरम मसाला। और उसके बाद जो पनीर के क्यूब्स थे वो डाल दे, और उसके बाद कसूरी मेथी और थोड़ा सा ऊपर से क्रीम डाल के उसको गार्निश कर दिया। सो लाइक करना, शेयर करना और मुझे फॉलो सब्सक्राइब करके जाना। थैंक यू।